जून 19 2018 was my 19th डे। उसके बाद मैं क्या कर रहा था, मैंने अपना 30 डेज चैलेंज बंद कर दिया, एनर्जी लॉस्ट, सर्विसबीट का फिटनेस चैलेंज चला गया। बस इसी के लिए मोटिवेशनल वीडियो बनाया। ए ब्रो, तेरा 30 डेज चैलेंज का क्या हो गया? हाँ, I mean, थोड़ा सा ब्रेक लिया है बीच में। अरे पर तू तो ये टाइम बहुत मोटिवेटेड था ना, मतलब जिम में बहुत कुछ करने वाला था। हाँ, कुछ रीजंस की वजह से I mean कंटिन्यू नहीं हुआ। ये जनरली सबके साथ होता है। या समवॉट। आप सब लोग ये सोचते होंगे कि सर्विसब्रीथ ने 30 डेज चैलेंज चालू करने के बाद भी 18th डे पे अपने चैलेंज को बंद कर दिया, अपने फिटनेस को बंद कर दिया, अपने रूटीन को बंद कर दिया। तो गाइस, आप गलत सोच रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल, welcome back to the channel. My name is Sarveshpreet and thank you so much for subscribing to the channel. Thank you so much for supporting. We are almost on the verge of completing 10,000 subscriber family और आज का टॉपिक होने वाला है इम्यून सिस्टम के बारे में। गाइस, इतने दिन का गैप हुआ है, उसके बीच में एक रीजन था और उस रीजन को मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। और एक चीज मुझे आपको पूछना है कि आपको इमीडिएटली सर्दी, खांसी या फिर जो थकान होती है बॉडी की, या फिर हेयर लॉस या फिर स्किन इश्यूज आप फेस कर रहे हो, तो प्लीज क्लाइमेट को दोष मत दीजिए। उसके पीछे एक काफी सिंपल रीजन है। इतने दिन से मैं अपने आप को कंप्लीटली नोटिस कर रहा हूं कि सर्वेश एक्चुअल प्रॉब्लम क्या हो रहा है। बाइक चला के मैंने एक 100-150 किलोमीटर की राइड की और उसके बाद में घर आने के बाद मुझे ऐसा लगा कि एक बॉडी में अलग तरीके की थकान है। दूसरी बात तो ये है कि मुझे बहुत जल्दी सर्दी, खांसी, जुकाम, अब कितने सारे इश्यूज बैक टू बैक आ रहे हैं। अभी भी मेरा थ्रोट कंप्लीटली क्लियर नहीं है। थोड़ा सा आगे बढ़कर मैंने रिसर्च करने की कोशिश की और मुझे पता चला कि जो खाना मैं खा रहा हूं उसकी वजह से मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है। सबसे पहली बात, बाहर का जंक फूड। दूसरी बात, कोई भी टाइम पे खाना। तीसरी बात, इनएडिक्वेट स्लीप। अगर आप कम सो के अपना काम ज्यादा करके अपना आउटपुट बढ़ा रहे हो और आपको उसमें लग रहा है कि आप कुछ बहुत बड़ी चीज कर रहे हो, गाइस आप बहुत गलत चीज कर रहे हो। आज के लिए आपका आउटपुट काफी अच्छा होगा। आप ब्लॉगर हो, आप एवरीडे ब्लॉग्स बना रहे हो, आप बिजनेस कर रहे हो, तो आप लिटरली बिजनेस में अपने 24 आवर्स में से ऑलमोस्ट 18 आवर्स दे रहे हो। आप जिम फ्रीक हो, आप 6-6, 8-8 घंटा शायद से वर्कआउट कर रहे हो, पर अगर आपके वर्कआउट्स, बिजनेस या आपके व्लॉगिंग लाइफ या आपके शेड्यूल लाइफ या आपके सैलरी लाइफ को सपोर्ट करने के लिए आपने पूरी तरह से नींद नहीं ली होगी, तो उसका मतलब क्या बनता है? इम्यून सिस्टम के बारे में बात किया जाए तो गाइस, ये अपनी सपोर्ट सिस्टम होती है जिसके ऊपर हमारी मेंटल फिटनेस, अपनी फिजिकल फिटनेस, कार्डियोवास्कुलर फिटनेस और बहुत सारी चीजें मायने रखती है। अगर आप उसे मेंटेन नहीं करोगे तो ये सारी चीजें डिस्टर्ब होंगी। अगर आप मेरे जैसे ट्रैवलर हो तो मैं अपने मोटरसाइकिल यूज करता हूँ ट्रैवलिंग के लिए। अगर आप ट्रैकिंग कर रहे हो, हाइकिंग कर रहे हो या फिर कोई भी दूसरे एक्सपीडिशंस कर रहे हो और अगर आपकी इम्यूनिटी लो है तो आपको इन सारी चीजें करने में तकलीफ होगी। तो गाइस, इस वीडियो में मैंने बहुत ही सिंपल तरीके का जूस बनाया हुआ है जिसमें मैंने बहुत ही सिंपल चीजें यूज की हैं जो कि आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल मिलेगी। ये वीडियो काफी बेसिक होने वाला है क्योंकि मैं और मेरी मॉम जिस तरीके से हम किचन में काम करते हैं वो रॉ फुटेज मैंने डाला हुआ है, तो प्लीज डोंट जज मी ओवर इट। इस वीडियो में मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपको कोई और प्रोफेशनल वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं इसके आगे और प्रोफेशनल वीडियोस बनाऊंगा इंक्लूडिंग ऑल दी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन अबाउट ईच एंड एवरीथिंग आई यूज। इंजेक्शन दिलेलं आहे ना, हे कशात आहे? कॅरेट खाली आहे ती गरम, माहिती आहे ना, ठेवायचं नसतं। आधी पपया टाकतो। केळीची हल्ली जातच निघाली। काजल
ये तो हो गई जूसेस की बात। आप चिकन भी बहुत ही इजी तरीके से खा सकते हैं। मैं एक महाराष्ट्रियन हूँ और मेरे घर में जनरली हफ्ते में एक बार, मोस्टली संडेज पे चिकन बनता है। जो कोई भी मॉम अपने तरीके से बनाती है मसाले ऐड करके, या फिर जो ट्रेडिशनल तरीका है बनाने का, उस तरीके का चिकन मैं खाता हूँ। बट एक और एक चीज है जो कि आप हफ्ते में 3 या 4 बार चिकन खा सकते हैं। तो एक सिंपल तरीका होता है, आपको ये सारे मसाले ऐड करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आपको अपने चिकन या फिर आपके प्रोटीन इस डाइट को काफी बेसिक रखना है। तो आगे की वीडियो में देख लो कि मैं कितना इजी तरीके से इसे यूज कर रहा हूं। मसला नाही इसका राहू शकतो, त्याची सोय करून ठेवतो. एवरीडे अपलोड करतो. गाइस ये थी एक बेसिक समरी इन चीजों के बारे में, इन जूसेस और इस चिकन के बारे में। मैंने ज्यादा कुछ इन डिटेल मेंशन नहीं किया है, कोई विटामिन, प्रोटीन, सीरियल, कुछ भी चीजें मैंने मेंशन नहीं की है। अगर आपको चाहिए तो मैं अपनी अगली वीडियो में इन सारी चीजों के बारे में आपको बताऊंगा। दरअसल मुझे वीडियो ज्यादा भी थियोरेटिकल नहीं बनाना था, इसलिए मैंने सिर्फ उसका प्रिपरेशन दिखाया। बस ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मार्केट में ये सारी चीज, अब जो चिकन मैंने यूज किया था दैट वाज जस्ट फॉर 135 रुपीज, एंड अब जो चिकन मैंने यूज किया था उसमें से आधा नहीं, ऑलमोस्ट आधे से ज्यादा मैंने खा लिया था। उसके बाद में मैंने ये व्लॉग शूट किया है। तो वो जो पूरा बोनलेस ब्रेस्ट चिकन जो है वो मैंने हार्डली 135 रुपीज को लाया था। बाकी जो ऑरेंजेस और ये सारी चीजें मार्केट में बहुत ही सस्ते होते हैं, अवेलेबल होते हैं, आप कहीं से भी उसे उठा सकते हो। सो इन सारी चीजों के ऊपर रीजंस मत बनाओ गाइस, आप भी इन सारी चीजों को कंज्यूम करो, अपने फैमिली मेंबर्स को इन सारी चीजों की आदत लगाओ, ताकि ट्रस्ट मी ये जो क्लाइमेट है, जो थकान होती है, तकलीफ होती है, वो कंप्लीटली चली जाए। अपने फैमिली में हर कोई एनर्जेटिक रहेगा तो अपने लिए अच्छा है। और एक चीज ऐड करना चाहूंगा जो कि है विटामिन डी के बारे में। तो इसमें आपको कुछ खाने या पीने की जरूरत नहीं है, पर दिन का ऑलमोस्ट 20 से 25 मिनट का अगर सन रेज आप अपने बॉडी के थ्रू अब्सॉर्ब कर लेते हो तो आपको उस चीज का बहुत ही फायदा होगा। क्योंकि गाइस देखो, मेरा जनरल रूटीन ऐसा था कि मैं ऑलमोस्ट, मेरा नाइट शिफ्ट होने की वजह से मुझे रात को सोने की ज्यादा आदत नहीं है, तो मैं ऑलमोस्ट 4:30-5 बजे सो जाता था अपने व्लॉग्स खत्म करके। उसके बाद जब मैं सुबह उठता था तो ऑलमोस्ट लाइक 12:30-1 बजे तक मेरा उठने का टाइम होता था। उसके बाद मैं ऑलमोस्ट 4:30-5 बजे मैं घर से बाहर निकलता था, तो मुझे धूप मिलती नहीं थी, जिसकी वजह से मुझे जॉइंट्स में, बोन्स में पेन होने लग गया था। जब मैंने ये इसके बारे में पढ़ा तब मुझे पता चला कि सर्वेश ये बहुत ही गलत चीज मैं कर रहा था, और ये तकरीबन ऑलमोस्ट 5-6 महीने मेरे साथ हो रहा था।
and now I've got to know about it. So guys, मैं इस चीज़ को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा हूँ. मैं चाहता हूँ आप अगर इन सारी चीज़ों को फेस करते या फिर इसमें से कोई भी एक चीज़ फेस करते होंगे तो प्लीज़ ensure that you are trying to follow all those things. And अगर आपके फैमिली मेंबर्स में आपको किसी को भी कोई तकलीफ होती होगी तो अगर आपको कुछ चाहिए तो मैं और वीडियोस बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर भेज सकते हैं. मैं और वीडियोस बनाऊंगा. एंड गाइस, please eat healthy, stay healthy, and you know, whatever expedition you do, make sure that you do it in a safe way. You know, बीमार पड़ने का कोई मतलब नहीं बनता. आप इतना दूर चले जाओगे और वहां पे आपको बीमारी होगी या फिर आपको बॉडी पेन होगा या फिर आपको सर्दी जुकाम ये सारे प्रॉब्लम्स होंगे तो आप उस लोकेशन पे एंजॉय भी नहीं करोगे. That's it for now guys. Me Sarveshpreet signing out. I'll end this vlog right over here. मिलेंगे अपने अगले vlog में day 20. And that is definitely going to be something special, so stay tuned for that. If you haven't subscribed to the channel, please hit that red subscription button because it's completely free. And please join this channel क्योंकि मैं जितनी information ग्रैब कर रहा हूँ आपके साथ शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ. And yes, अगर कुछ भी अच्छी चीजें करते हो so please share it with your loved ones. Thank you so much and I'll see you in my next vlog. Till then, ciao. The typical Mumbai girl. Follow me on Instagram.